और ये है यहाँ से बंद है, यहाँ से बंद है, यहाँ से बस यहाँ से ये आया है। यार खुल नहीं रहा, टेप लगाओ बहुत तेज। अभी लॉक तक खुला नहीं है लेकिन बहुत सब सारे अरे इसमें लॉक तक अब ये आया। सब देखते हैं, पहले इसमें बैटरी डालने पड़ेगी। सही से खोलना टेप। पहले इसमें बैटरी देखना, बैटरी सेल ही नहीं होंगे। अरे आपको तो सेल नहीं है, बस सेल डाल दो उसके बाद चलता है ये। तो नहीं दिक्कत, उसमें सेल नहीं है, सेल नहीं इसमें तो है ही नहीं यार। खोल के तो दिखाओ। खोल। नहीं झुक जा, क्यों सब कुछ उड़ा रहा है? तो देखा मेरे मुंह। वो तो सेल ही नहीं है यार। हेलो गाइस, हमारा लैपटॉप खोल चुका है और गाइस ये देखो, ये ऐसे सीधी से चलता है और यहाँ पे गेमिंग सेट है, गेमिंग सेट। यार रुक जा।